जय जगन्नाथ स्वागत करुछि क्रिएटर सुहानीर आउ एक नुआ आउ फ्रेश वीडियो को लगाण वर्षा प्रबल वर्षा पर आपण माने समस्ते जेमि देखबा पई पाउथिबे सारा ओडिशार अधिकांश जिला मानकरे वर्तमान पाग खोलिबा आरंभ कलानी माने कोन ना पाग मुख्यतः सुखिला देखा गलानी ता सहित विभिन्न नदी मानकरे जलस्तर मध्ये वर्तमान धीरे धीरे ह्रास पाइलानी आ सबटु बड़ कथा कि एमिति आसंता 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत लागिक रहबो किंतु ता परे परे पुणी थरे आम ओडिसा रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा लगाण वर्षा मध्ये लागिक रहबो काहेकि ना आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा आउ एक घूर्णिबलय आसंता 3 ରୁ 4 दिन मध्ये रे पुणी थरे सृष्टि हेबो जहार फल स्वरूप आम ओडिसा रे वर्षा आरंभ हेबो केवल सेतिकि नुहे ए घूर्णिबलयटी अधिक इंटेंसिफाई की अधिक घनीभूत होइकी ताहा भी एक लो प्रेशर एरिया बा ताहा एक लघुचाप क्षेत्र रूप नेबार यथेष्ट अधिक संभावना रही जो कि पुणी थे आम ओडिशा रे आग को पाखापाखि 15 ରୁ 18 जिला मानकरे लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक पूर्वर आपण मैंने जमी शुणा पाई गत मे मास पाखर आईएमडी रिपोर्ट दे सारी कि ए वर्ष मौसुमी रे जेतिकी वर्षा आवश्यक ताठारु अधिक 107% वर्षा रेकर्ड हबो तामाने आवश्यकता ठारु अधिक वर्षा रेकर्ड हबो आ एया मध्ये कहा जाउतला कि कृषि उपयोगी वर्षा हबो किंतु एते अधिक मात्रा रे वर्षा हबो किछि जिला मानकरे एया आईएमडी कोइ नथिला आपण माने देखबे पई पाउथबे एबे भी किछि जिला मानकरे चाष जमी उपरे पानी लहड़ी खेलुछि बो एरिया मानकरे हजार हजार हेक्टर जमी रे वर्तमान तळी संपूर्ण मात्रा रे नष्ट होई सारछि जिलापाल बीडीओ तहसिलदार मानू क्षयक्षतिर रिपोर्ट देवाई सरकार तरफ निर्देश मिल सारी आ सहित आग को आसंता 2 ରୁ 3 दिन मध्य विभिन्न जिला मानकरे पुणी थे लाइटनिंग स्ट्राइक बा बिजुली घड़घड़ी वर्षपात सहित वर्षा झड़ तोफान पर पुणी थे एक लघुचाप को लेकिन वर्तमान जहाँ किसी बड़ अपडेट आसीगला प्रबल वर्षा को लेकिन बड़ अपडेट आसला तो प्रकृत में आम जाना कि आगक आसुवा लघुचाप प्रभाव में कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा पुणी थे पड़ो केते दिन जाए मध्य लागिक रहिबार यथेष्ट अधिक संभावना रही देखंतु आपण माने समस्ते जेम देखबा पई पाउथिबे उपकूल पाखरु नेकी उपांत उत्तर पाखरु नेकी दक्षिण विभिन्न जिला मानकरी लगाण वर्षा प्रबल वर्षा जारी रहिला एबे भी पश्चिम ओडिशा दक्षिण ओडिशा उत्तर ओडिशा रे किछि जिला मानकरे पाग मेघुआ करूछि झिपि झिपि बुंदाबुंदी वर्षा पडुछि आ केउठी प्रबल वर्षा मध्य पडुछि कारण कौन ना एबे भी मध्य छत्तीसगढ़ और झारखंड रे वर्षा पड़ुछि ऊपर मुंडरे जो लघुचापटी सृष्टि होइतिला आपणकर गांगे पश्चिमबंग उपत्यका एवं आपणकर उत्तर उपकूल ओडिशा बंगोपसागर रे जो सृष्टि होइतिला ता पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग देकी गति करिके वर्तमान झारखंड और छत्तीसगढ़ देकी आज राति सुधा ता मध्य प्रदेश राजस्थान देकी पळैछिबो किंतु आज राति पर्यंत छत्तीसगढ़ और झारखंड रे प्रबल वर्षा लगाण वर्षा लागि मध्य रहइबो जार सीधा सड़क इंपैक्ट आम ओडिशा पर मध्य पड़ो कौन ना आम जेहेतु तल मुंडर अच्छे आ ऊपर मुंडर जो वर्षा गाजुची से कौन हम ना तल मुंड को वर्षा पानी गड़ब कौटी गड़ब ना विभिन्न प्रमुख नदी मान गड़ब आपणकर जलका हो बुढ़ाबलंग हो कि महानदी हो यही सबू नदी मानक पानी पशिब आ छड़ा प्रमुख डैम छत्तीसगढ़ झारखंड में खोल जाऊँगी जो कि तार पानी हीराकुद को पशुची जो कि हीराकुद रे 20टा गेट खोल जाए जो कि ऊपर मुंडे वर्षा है माने आम तल मुंडरे नदी मानकरे जलस्तर वृद्धि पाइब किंतु जेहेतु 2 दिन है पाखापाखि मुख्यतः सुगिला करिछि पाग विभिन्न नदी मानकरे जलस्तर कमिबार लागिलानी विभिन्न एरिया मानक जोडी वाटर लॉकिंग बा जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होइतिला ताहा भी कमिबार यथेष्ट अधिक संभावना रही किंतु याहारी मध्य आउ एक बड़ अपडेट आसुछि विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल जेमिति कि अमेरिकीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आखि वेदर हो विंटर 2टी जाक मॉडल हुंतु किबा जीएफएस हो किबा आपनकर यूरोपियन पाणीपाग विज्ञान केन्द्र ईसीएमडब्ल्यूएफ हो विभिन्न वेदर फोरकास्ट मॉडल माने आकलन करूछंती कि आग को बंगोपसागर रे आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो जाकि धीरे धीरे अधिक घनीभूत होइकि ताहा भी एक लघुचापर रूप नेबो एई लघुचापटी एक इंटेंस लो प्रेशर एक बड़ लघुचाप कन्वर्ट हो पारे जानिबा तो लघुचाप जनित वर्षा केबेटारू आरंभ हो केबेटारू लगाण वर्षा प्रबल वर्षा जारी रहिबो किंतु ता पूर्व जानिकी रखंतु आसंता 24 ରୁ 48 घंटा मध्य पाखापाखि 12 ରୁ 15 जिला मानकरे बिजुली घड़घड़ी वर्षपात सहित झड़ वर्षा झड़ तोफान आउ आपणकर झटका पवन बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर रही पारे जिला गुड़िक है बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा बौद्ध बलांगीर ये सबू जिला मानकरे आपणकर जेहेतु विभिन्न एरिया मानकरे पाग सुखिला रही गरम गुलगुली परिमाण धीरे धीरे आज वृद्धि पाइब एथि कौन हम
ना बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित झड़ वर्षा झड़र परिमाण 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर रहिबो झटका पवनर बेग गस्टिंग विंड स्पीड पाखापाखि आपणकर 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर मध्ये रही पारे सेतिपई मध्ये आपण माने नियति अलर्ट रहिबे किंतु ताठारु अधिक सतर्क सचेतन रहिबे बिजुली घड़घड़ी वज्रपात पई स्पेशली आपण माने एथि पई अधिक सचेतन होइके रहिबे ता सहित जानिक रखु आपंकर सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज झारसुगुड़ा बलांगीर यही सब एरिया मानकर भी प्रबल वर्षार संभावना रही आज आसंता ता परदिन ए 3 दिन लगाण वर्षा प्रबल वर्षा पड़ पारे कारण ऊपर मुंडे जेहेतु वर्षा रही अवश्य काली वर्षार परिमाण कमिबो किंतु आज आसंता अपराह्न पर्यंत प्रबल वर्षार आशंका रही किछि एरिया मानकर वाटर लॉकिंग बा जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होई पारे जेहेतु हीराकुद गेट्र 20टी गेट को बर्तमान सुधा खोल मुंडुली पाखु निष्कासित होउछि बन्या जल जदि कौनसी भी एरिया मानकर बन्या जल निष्कासित होला भली जदि कौनसी गाँ मानकर पानी पसे ताले बीडीओ तहसीलदार मानकु मध्य जिला प्रशासन ता सहित ब्लॉक प्रशासन म्युनिसिपालिटी प्रशासन को मध्य तुरंत इवाक्युएट करके जनसाधारण मानकु सुरक्षित स्थान को आनिबा पई मध्य परामर्श दिया जाइछि ता सहित विभिन्न इमरजेंसी और एसेंशियल सर्विस को मध्य कर्मचारी मानकु मध्य विभिन्न एरिया मानकर अलर्ट रखा जाइछि डिप्लॉयमेंट करा जाइछि तो बर्तमान जानिक रखु आग को जो 13 ରୁ 14 तारिख मध्य सृष्टि होगा साइक्लोनिक सर्कुलेशन ताहा केते अधिक घनीभूत हम देखो प्राथमिक आकलन अनुसार जहाँ किसी अनुमान कि आपंकर पुणी सेम से उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन 13 तारिख सुधा सृष्टि हो जहाँकि धीरे धीरे अधिक इंटेंसिव पाई 14 तारिख संध्या कि 15 तारिख पूर्वाह्न सुधा आपंकर एक लो प्रेशर एरिया बा एक लघुचाप क्षेत्र रूप नहीं पारे जदि लघुचाप क्षेत्र रूप नेला ताहाले आम ओडिशा रे 13 तारिख पाखरु वर्षा आरंभ हो 13, 14, 15, 16 पुणी थरी प्रबल वर्षा लगाण वर्षा लागिक रहा जदि जो लघुचापटी सृष्टि है ताले वर्षार इंटेंसिटी आहरी अधिक मात्रा वृद्धि पाई कि बर्तमान बहुत दिन पर जेहेतु मनसून एक्टिव अच्छी जो गत 15 ରୁ 18 दिन है मौसुमी संपूर्ण मात्रा सक्रिय हो सारी तो तेणुक घूर्णिबलय और लघुचाप प्रभाव में जी वर्षा पड़ो ता सहित मौसुमी सक्रियता जो आग को बड़ वर्षार आशंका रही आउ बर्तमान आपण मैंने जमी देखा पाथे कि चाष बिल हो कि गाड़िया हो पोखरी हो नदी हो नाल हो सब जाक बर्तमान भर्ती होगी रही जदि आग को घूर्णिबलय लघुचाप जनित वर्षा पड़े ता सहित मौसुमी सक्रियता जदि लगाण वर्षा प्रबल वर्षा ढाले ताहाले आग को आहरी बड़ भयंकर परिस्थिति सृष्टि पारे गोटे 2 दिन जदि लगाण वर्षा प्रबल वर्षा जारी रहिला ताहाले मध्य पुणी थरे नदी मानकर जलस्तर उपरको आसी पारे पुणी थरे नदी मानकर जलस्तर मध्य विपद संकेत उपरको उठी पारे आ सबटु बड़ कथा आ जदि ए उत्तर पश्चिम बंगोपसागर रे जो लघुचापटी क्षेत्रटी सृष्टि होउछि ताले पुणी ताहा सेम से पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग देके गति करिवो झारखंड छत्तीसगढ़ को जीवो आम ओडिसा रे त जति दिन वर्षा पड़िबो जहा तो पानी जमिबो तो जमिबो ता सहित झारखंड और छत्तीसगढ़ आड़ को जिते जीव से जदि सक्रिय रही तार प्रभाव में आम ओडिशा पुणी वर्षा जल एंटर कर ऊपर मुंडे वर्षा पड़ला माने वर्षा पानी तल मुंड को निश्चित भाव आसो आसिक आम विभिन्न नदी मानक फुल हम जो कि विपद संकेत उपर को नदी बहब तो आग को एमती किसी सिनारियो सृष्टि हो पाए से निहाती अलर्ट रही सतर्क सचेतन रही बर्तमान सुधा आपण मान एरिया मानक पाग खरा कलानी कि नहीं निहाती मत कमेंट माध्यम जनातु रोचे जय जगन्नाथ वंदे मातरम।